तो सोच रहे हो ना गाड़ी के इंजन से आवाज़ आ रही है, मतलब यहाँ से जो टिक टिक करके आवाज़ आ रही है इधर से, तो वो क्यों आ रही है पता है उसका रीज़न क्या है? तो उसका रीज़न ये है कि जो हे गाइस गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। सो आज हम आपको बताने वाले हैं कि हम लोग की गाड़ी से, मतलब तुम लोग के बहुत कमेंट आ रहे थे कि गाड़ी के इंजन के यहाँ से आवाज़ आ रही है, तो मतलब उसका सॉल्यूशन क्या है, उस इंजन की आवाज़ जो आ रही है उसको बंद कैसे करें। तो फिलहाल आज हम इसी से रिलेटेड वीडियो बनाने वाले हैं कि उस आवाज़ को बंद कैसे किया जाए, क्योंकि अभी वो जितनी मतलब बुलेट की कोई भी गाड़ी हो, सब गाड़ियों में वो आवाज़ आती है, ऐसा नहीं है कि। तो उसका आज मैं रीज़न भी बताने वाला हूँ कि क्यों आती है, और उसका सॉल्यूशन भी बताने वाला हूँ कि उस आवाज़ को कैसे हटाया जाए। सो बिना किसी देर के करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो जो मेन आवाज़ आती थी गाड़ी में वो आती थी यहाँ से, इस पॉइंट से, तो इसको बोला जाता है पिस्टन, और यही आवाज़ बस यहाँ से आती थी। वैसे इसमें बहुत सारी चीज़ें रहती हैं इंजन के अंदर, अगर इंजन के अंदर की मैं बताने गया ना तो आधी रात निकल जाएगी। वैसे बहुत कुछ रहता है इंजन में, लेकिन मेन आवाज़ आती है वो इधर से। तो इसका एक ही सॉल्यूशन है, जो आप लोग मत डरो, ये आवाज़ आती है, एक नॉर्मली आवाज़ है। इसका यही रीज़न है क्योंकि जब गाड़ी शोरूम में आती है तो ऑलरेडी वो 1 महीने तक तो शोरूम में रखी रहती है गाड़ी। अब 1 महीने बाद आपकी डिलीवरी, जब आप गाड़ी बुकिंग कराओगे तो गाड़ी बुकिंग करने के बाद आप 1 हफ्ते बाद गाड़ी उठाओगे, तो गाड़ी की जब डिलीवरी होगी तो आप उसमें पेट्रोल भरवाओगे और थोड़ा चलाओगे तो इंजन ऑटोमेटिक गर्म होना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि गाड़ी पड़ी पड़ी ना इंजन ठंडा हो जाता है। फिर आप लोग करते हो उसकी गाड़ी के इंजन को गर्म, जिसके चक्कर में वो हीट होने लगता है और वो ऐसी आवाज़ करने लगता है। लेकिन हाँ, ये फर्स्ट सर्विस में आपका सॉल्यूशन हो जाएगा, फर्स्ट सर्विस में ये दिक्कत होना बंद हो जाती है। इसमें डरने का कोई इशू नहीं है, क्योंकि इससे कुछ नहीं होगा, बस ये आवाज़ एक नॉर्मली है। फिलहाल मेरे में भी आवाज़ आती है, लेकिन अब होना बंद हो चुकी है क्योंकि मेरी गाड़ी फर्स्ट सर्विस हो चुकी है, तब मेरी गाड़ी में आवाज़ नहीं आती है। ऐसे ही आप लोग के में भी आवाज़ आएगी, डरो मत, बिल्कुल कुछ नहीं रहता है, कोई दिक्कत नहीं होती आवाज़ से, वो आती रहती है, लेकिन फर्स्ट सर्विस में हट जाएगी। और इसका सॉल्यूशन एक ही है, आप बढ़िया से गाड़ी चलाओ, कोई दिक्कत नहीं है, आवाज़ बस आती रहती है। फर्स्ट सर्विस करा लेना बस 500 किलोमीटर पे। फर्स्ट सर्विस होती है हम लोग की 500 किलोमीटर पे, और सेकंड सर्विस होती है 4500 किलोमीटर पे। आराम से 4500 किलोमीटर तक चलाओ और आराम से सर्विस कराओ। तो फर्स्ट सर्विस अगर चार्जेस आप लोग बोल रहे थे कि फर्स्ट सर्विस के चार्जेस बताओ, तो फर्स्ट सर्विस में मेरे को लगा था 1000 रुपये, जिसमें मेरा सर्विस किट चेंज हुआ था जो 500 किलोमीटर पे चेंज होता है, और लिक्विड गन आता है और एक चैन यूबर आता है। बस ये 3 चीज़ें मैंने चेंज कराई थी। वैसे हर शोरूम का अलग अलग रहता है, लेकिन आप अगर एग्जैक्ट मानो तो 1000 से लेकर 1800 तक का फर्स्ट सर्विस में खर्चा आता है। लेकिन शोरूम वाले बोलते हैं कि फ्री होती है, लेकिन ये नहीं है, उसमें लेबर चार्ज बस फ्री रहता है, लेबर चार्जेस नहीं देने पड़ते आपको फर्स्ट सर्विस में। सो बस 1000 से लेकर 1500 तो गाड़ी का सर्विस का खर्चा है। तो सोच लेना गाड़ी लेने के बाद क्या खर्चा देने वाली है आपको। अभी तो आपने खरीद ली होगी, लेकिन अब बाद में पता चलेगा क्या क्या खर्चा आ रहा है आपकी गाड़ी में, क्योंकि वो चलाने वाले पे डिपेंड करता है। बढ़िया से गाड़ी चलाओ, कोई दिक्कत नहीं आएगी गाड़ी में। आवाज़ आ रही है, आने दो, डरने का नहीं है, आवाज़ फर्स्ट सर्विस में ठीक हो जाएगी। मैंने जैसा कि आपको बताया कि फर्स्ट सर्विस 500 किलोमीटर पे करानी पड़ती है, तो मैंने फर्स्ट सर्विस 600 किलोमीटर पे कराई थी, तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं 100 किलोमीटर और चला, मैंने सोचा अभी फ्री नहीं हूँ तो थोड़े टाइम बाद करा लूँगा सर्विस। तो अगर आप लोग भी फ्री नहीं हो तो 600 तक आराम से करा लेना, कंपनी 500 तक बोलती है, तो मैंने 600 पे करा लिया था। लेकिन हाँ, मेरी स्टैंडर्ड भाई 8000 चल चुकी है, लेकिन उसकी अभी तक फर्स्ट सर्विस भी नहीं हुई है, सोचो। और उसमें साइलेंसर चेंज है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो वो मैं ना बाहर रखता हूँ, तो ये रही मेरी स्टैंडर्ड, इसमें ना अभी फर्स्ट सर्विस तक नहीं हुई है और 8000 किलोमीटर टोटल चल चुकी है। सोचो, मतलब मैंने अभी तक सर्विस तक नहीं कराई है, फर्स्ट सर्विस नहीं कराई है। सोचो 8000 किलोमीटर चला चुका हूँ, और ये चला चुका हूँ मैं टोटल, ये तो अभी मेरी कम चली क्योंकि अभी ये नहीं है ना, वो मैंने फरवरी में ली थी। टोटल मैंने 836 किलोमीटर चला ली है, तो इसकी तो फर्स्ट सर्विस हो चुकी है, उसकी मैंने अभी तक फर्स्ट सर्विस नहीं करवाई। सोचो, तो भी अभी कोई गाड़ी में दिक्कत नहीं आई है। उसके बाद साइलेंसर चेंज, उसमें आप मेरी पुरानी वीडियो जाके चेक कर लेना, साइलेंसर चेंज करवा के रखा हूँ उस गाड़ी में। तो फाइनली अगर आप लोग समझ गए होगे तो डरने की कोई बात नहीं है, आवाज़ आ रही है, आने दो, कोई दिक्कत नहीं है, इशू कोई नहीं होगा। फर्स्ट सर्विस में आप लोग जब शोरूम जाओगे तो उनको बता देना कि ऐसी ऐसी आवाज़ आ रही है, और कोई दिक्कत जो अभी आपको आ रही हो वो ऑलरेडी नोट करके रख लेना, क्योंकि आपका पैसा वैसे ही लगना है। तो उनको मिस्टेक बता देना, ये मिस्टेक आ रही है, तो वो सही कर देंगे वो लोग। सो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर एंड बाय गाइस।